आज मैं आपको एनिमल्स रिलेटेड कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट बताऊंगी जिनको सुन के आपके आगे बाहर आ जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब मत करना भूलना और वीडियो लाइक करना। फैक्ट नंबर 1, zebras do not have the same strips. Fact number 2, camels can drink up to 30 gallons of water at a time. Fact number 3, elephants अपने बर्थ के 20 मिनट के अंदर खड़े हो सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, ये तो आप सब जानते हैं कि बैट्स एनिमल है, पर क्या आप ये जानते हैं उनके पास हमारी तरह थम्स भी होते हैं। फैक्ट नंबर 5, वेल जो है सबसे लार्जेस्ट साउंड निकाल सकते हैं। कमेंट करके बताइए नेक्स्ट वीडियो में किस पे